children are dead across Madhya Pradesh and Rajasthan. All from poor and middle class families. All after taking cough syrups, now under investigation. The deaths began in Parasiya block, Chhindwara, where 16 children fell ill. 9 of them died, and all of them had consumed cough syrups later linked to diethylene glycol, a toxic industrial solvent. छिंदवाड़ा के परासिया ब्लॉक में किडनी फेल होने से मरने वाले बच्चों की संख्या बढ़कर 9 हो चुकी है। सबसे बड़ी बात यह है कि पहले ये आंकड़ा 6 था, जो धीरे धीरे नागपुर में एडमिट बच्चों ने दम तोड़ा और इसके बाद अब तक 9 बच्चे किडनी फेल होने से मर चुके हैं। ये जो घटनाक्रम पूरा हुआ जिसमें कि स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही है, इसमें कहीं ना कहीं देखिए परासिया ब्लॉक के जितने भी बच्चे बीमार हुए उन्हें पहले छिंदवाड़ा जिला अस्पताल, जो कि मेरे पीछे आप देख रहे हैं, यहीं पर लाया गया। लेकिन यहाँ पर भी जब उनकी हालात में सुधार नहीं हुआ, इसके बाद सभी बच्चों को इलाज के लिए नागपुर रेफर किया गया, जहाँ पर कि अब तक 9 बच्चे किडनी फेल होने की वजह से दम तोड़ चुके हैं। इस पूरे घटनाक्रम में स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही तो है ही, लेकिन 2 कफ सिरप जो संदेह के घेरे में हैं, उन्हें 6 मौत के बाद बैन किया गया, प्रतिबंधित किया गया, और जहां से इन कफ सिरप की सप्लाई हो रही थी उन जगहों पर भी फूड विभाग की टीम जो है वो छापामार कार्रवाई कर रही है। ये जो 9 मौतें हैं ये किडनी फेल होने की वजह से ही हुई हैं? बिल्कुल, जितने 9 के 9 मौतें हैं उनमें सब में किडनी फेलियर ही रीजन है। अच्छा, और जो 2 कफ सिरप है, कोल्ड ड्रिफ्ट और एक और है नेक्स्ट डिया, इन दोनों को प्रतिबंधित किया है, वजह क्या है? पुराने जो रिसर्च है उसमें ये पाया गया है कि बहुत सारे जब अनएक्सप्लेन किडनी इंजरी होती है उसमें फार्मास्यूटिकल कंटेमिनेशन की संभावना जताई गई है। जो बच्चों की डेथ हुई है और या किडनी इंजरी जिनको हुई है उनमें बाकी बहुत सारे बच्चों में एक कफ सिरप कॉमन निकले जिनका नाम आपने अभी बताया, तो उसके भी सैंपल जो है वो टीम ने भेजे हुए हैं जांच के लिए। अब जब रिपोर्ट आएगी उसके बाद ही पता चलेगा कि ये चीज़ें मतलब वो ही जो सिरप जिम्मेदार है या और कोई चीज़ें। However, the local doctor who prescribed the syrup defends his practice. आप ये बता दीजिए, डॉक्टर प्रवीण सोनी अभी है क्या? है? गवर्नमेंट सरकारी हॉस्पिटल मिल जाएगी सर। नहीं बैठे? नहीं। यहाँ कब बैठते हैं? नहीं बैठ रहे हैं, अभी पेशेंट नहीं देख रहे हैं सर। अभी नहीं देख रहे? देख ही नहीं रहे हैं। क्लिनिक उन्हीं का है ना? हाँ। क्लिनिक डॉक्टर प्रवीण सोनी का ही है, खुद यहाँ की स्टाफ नर्स बता रही हैं। इनका कहना है कि वो अभी यहाँ पर पेशेंट नहीं देख रहे हैं। क्यों नहीं देख रहे हैं? क्योंकि नियम की अगर बात की जाए तो सरकारी डॉक्टर प्राइवेट क्लिनिक नहीं चला सकता है। अब दूसरी बड़ी बात आपको बताता हूँ, ये प्रवीण सोनी का क्लिनिक है, यहीं पर वो पेशेंट को देखते थे, यहाँ से कोल्ड ड्रिंक सिरप लिखी गई। $594 bottles were distributed in the Chhindwara district, 66 seized, 16 samples sent for lab testing. In all the affected homes, the symptoms were the same. Fever, vomiting, then kidney failure. हम तो यानी कि हमेशा ही उन्हीं के पास ले जाते थे उसको, क्योंकि वो बच्चों के अच्छे डॉक्टर हैं। हमको नहीं पता था कि ये सिरप उसको नुकसान कर देगी जब अब पता चल रहा है कि ये सिरप यानी कि देने से ऐसा कुछ हो सकता है, हमने यही वाली सिरप उसको पिलाए थे, इसलिए हमको ज्यादा दुख हो रहा है। आपने कब दिखाया था प्रवीण जी को? 17 तारीख को दिखाए थे। हाँ, घर पे? हाँ, उनके प्राइवेट क्लिनिक में। उसमें कौन सी दवा लिखी थी?
कोल्ड ड्रिप करके एक सायरप भी है जो अभी न्यूज में चल रही है। सोनी के पास ले गए, उसने क्या पता नहीं बताया भी नहीं बीमारी काहे के कारण खत्म हो गई। सायरप की वजह से हो रही है तो कार्रवाई होना चाहिए, क्योंकि और भी बच्चों की जान खतरे में है और ये बहुत तेजी से बढ़ रहा है। सर ये जानना चाहेंगे, अभी तो ये सिर्फ प्रतिबंधित कर दिए कोल्ड ड्रिप, लेकिन आप अपने स्टोर पर रखते थे क्या? नहीं, क्यों? परचेज नहीं आते थे उसके। उसकी परचेस कहाँ से होती थी? बाजू सिर्फ एक ही मेडिकल स्टोर पर। हाँ? ऐसा क्यों? पूरी पर्ची वहीं जाती है। अच्छा, मतलब उन्हीं के पास पेशेंट आते हैं, वो दवा लिखते हैं और उन्हीं के मेडिकल स्टोर से बिक जाती है। जी जी। Opposition leaders allege administrative delay and lack of early testing. निश्चित रूप से ये सरकार की लापरवाही है, स्थानीय प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही है। यदि एक बच्चे का देहांत हुआ तो उसी समय संज्ञान लेके पूर्ण रूप से कार्रवाई करते, मर नहीं करी। और मैंने जब पत्र लिखा और पत्र में भी इसके बाद भी लापरवाही बरती गई, कैजुअली लिया गया और लगातार सीक्वेंस से बच्चे मरते रहे। न पोस्टमार्टम कराया गया, न बच्चे जो मरे थे उनका सैंपल लिया गया। सवाल बना हुआ है, पहले ही बना हुआ है कि 9 बच्चों की मौत हो जाती है, किसी का भी पीएम नहीं किया, पोस्टमार्टम नहीं किया। आखिर क्यों, क्या छुपाना चाह रहे हैं? यही मेरा विरोध और मेरी लड़ाई इसी बात की है कि आप कैसे उसको पता करोगे, क्यों नहीं इसके सूक्ष्म रूप से जांच की गई। यदि परिवार वालों से बात करते, हम सब मिलकर प्रयास करते, तो निश्चित रूप से एक आध बच्चे का पोस्टमार्टम होता है, जिससे वास्तविकता पता चलती कि किस कारण से ये स्थिति बनी। मगर प्रशासन ने किसी प्रकार का संज्ञान नहीं लिया और लगातार बच्चों की मौत होती रही। सर एक बड़ी ताज्जुब की बात है, यहाँ मौत हो रही है, यहाँ की सरकार तमिलनाडु में जांच के लिए बोलती है और वहाँ यहाँ से पहले दवा को प्रतिबंधित कर दिया जाता है। भाई देखो, यही तो बात है कि तमिलनाडु सरकार ने 7 दिन में इसको बैन कर दिया गया, यहाँ 1 महीने के बाद बैन कर रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्री बोल रहे हैं कि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, कोई हानि नहीं हो रही है। यही कमी है सरकार की। Investigators have traced the distribution network through Kataria Pharmaceuticals in Jabalpur. जो पर्टिकुलर कोल्ड ड्रिप सिरप है वह कटारिया फार्मास्यूटिकल जबलपुर से सप्लाई छिंदवाड़ा को हुआ है। छिंदवाड़ा की न्यू अपना एजेंसी जैन मेडिकल एंड जनरल स्टोर आयुष फार्मा है, तो यहाँ पर उपस्थित हुए थे। 660 बॉटल इनके द्वारा क्रय की गई थी, जिसमें से 594 बॉटल इनके द्वारा छिंदवाड़ा में बेच दी गई हैं और टोटल बची हुई 66 बॉटल में से 16 बॉटल्स को हमने सैंपल लेकर जांच के लिए भेज रहे हैं। 50 बॉटल को फ्रीज करते हुए विक्रय न करने के निर्देश के द्वारा इनको दिए गए हैं। The BJP state government is pinning the responsibility on the private pharmaceutical players. कल देर रात जो रिपोर्ट आई है उसमें टॉक्सिक सब्सटेंस 48% पाए गए हैं, जो कि एक बड़ा कारण हो सकता है। Three more deaths were reported in Rajasthan. The syrup again came through official supply, distributed free under a government scheme. Our ground team in Jaipur found that the supplier Kesans Pharma was already blacklisted but continued government supplies. जब रिपब्लिक भारत की टीम यहाँ पे पहुंची, लगातार हम ये खबर दिखा रहे हैं कि आखिर मासूम बच्चों की जिंदगी के साथ ये खिलवाड़ क्यों हो रहा है। तो ऐसे में तफ्तीश करने के बाद आज हमें यही दिख रहा है कि यहाँ पे आनन फानन में ये जो फार्मा कंपनी है उनकी तरफ से ये सभी दवाइयों को जला दिया गया है। यहाँ पे आपको देखिए ये जले हुए निशान जो है वो भी आपको नजर आ रहे होंगे, यानी देखिए बॉटल्स जो थे, जो दवाइयाँ थी, उसे जलाया गया है। जैसे ही रिपब्लिक भारत ने ये खबर अपने टेलीविजन पर दिखाया तो कंपनी देखिए, एक तो पहला गेट हमने दिखाया जहां पे आपको कोई भी नजर नहीं आ रहा होगा, पूरी तरह से वहां पे ताला जड़ा हुआ है, और वहीं बैक साइड दिखाए तो देखिए बैक साइड का इस्तेमाल किया गया और यहां पे ला करके सारी दवाइयों को जो है वो जलाया गया है, यानी सबूत मिटाने की कोशिश जो है वो की गई है। Behind the factory, burnt syrups were found evidence of stock destruction after the incident. इस वक्त की मेरी मौजूदगी जयपुर के केसन्स फार्मा के ठीक बाहर की है। सबसे पहले अगर आपको दिखाए तो ये वही केसन्स फार्मा है जहाँ पे बच्चों के लिए
कफ सिरप बनाई जाती है, कई सारे मेडिसिन यहाँ पे बनाए जाते हैं और यहीं से ये जो कफ सिरप है वो सरकारी अस्पतालों में इसकी सप्लाई होती है और ऐसे में जो बच्चे जिनको खांसी की शिकायत होती है उन्हें वो कफ सिरप दी जाती है। लेकिन इन दिनों ये जो मामला सामने आया है राजस्थान से वो काफी डराने वाला है, चौंकाने वाला है, क्योंकि केसेस फार्मा की तरफ से एक ऐसे कफ सिरप की सप्लाई हुई जिसे पीने के बाद कई बच्चों के किडनी में पूरी तरह से वो इफेक्ट हुआ और एक बच्चे की मौत का दावा भी इसी कफ सिरप की वजह से कहा जा रहा है। कफ सिरप देख के उसको सुलाया गया था, सुलाने के बाद खांसी की शिकायत का शिकायत नहीं था अच्छा यही शीशी हम अपना बड़ा बेटा है उसको दिए हैं। सुबह में जब स्कूल जाने का तैयारी किया तो उसको खांसी आ रहा था, ये शीशी दिए। वो जैसे ही ये दवाई लिया सुबह वो उल्टी कर दिया, लेकिन हम लोगों ने गौर नहीं किया, बोले यार नहीं बच्चा है नहीं समझ में आएगा। रात में फिर यही छोटा बच्चा को दिए कि चलो इसको हल्का खांसी आ रहा था, ज़्यादा खांसी भी नहीं था, हल्का खांसी था और वो सुलाए। सुबह में एकदम बेहोशी का हालत में सिक्कर के अस्पताल लेके गए, वहाँ डॉक्टर ने तुरंत मृत घोषित कर दिया। The Rajasthan Health Department has said that the probe is ongoing. सिरप बैन होता तो कभी भी मार्केट में नहीं आता, लेकिन कभी कभी दवाइयों के लॉट में कोई ऐसे दवाई जिसके कारण इस प्रकार की परेशानी आती है, ये जब तक उसकी जांच की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक अभी कहना संभव नहीं है। While their health minister was quick to give a clean sheet to the drug manufacturer. हमारे पास जो स्टॉक में तो दवाई है और जो दवाई हमने उसको अप्रूव किया हुआ, उसकी टेस्टिंग हुई है, तो RMSCL जो है वही परचेस करता है इसको, ठीक है ना, टेंडर करके करता है। तो हमारे स्टॉक में जो दवाई है जो सेफ है वो तो हम देंगे। ये जो चलो आपने वहाँ में वो क्लाइंट्स कंपनी का आपने क्लियरेंस बन गई, सब नाचे गई सब हो गया, अब क्वेश्चन है आखिर मौतें कैसे हुई, इसके लिए क्या कर रही है सर? मौतें जो हुई 2 तो हुई थी कोमॉर्बिड, एक के एन्सेफेलाइटिस था एक बच्चे के और दूसरे की क्या बीमारी थी ये उनके माँ बाप भी जानते हैं, उनका मेडिकल रिकॉर्ड भी जाहिर करता है। वो डेथ हुई उनकी, वो कोमॉर्बिड थे इस दवाई के कारण या ओवरडोसेज से नहीं। आज ही सेंट्रल गवर्नमेंट ने दवाई के फार्मूला में पाउडर काम आता है उसको बैन किया कुछ घंटों पहले राजस्थान और मध्य प्रदेश के इंसिडेंट। हमने जैसे ही ये डेथ्स हुई हमने इस दवाई को विड्रॉ कर लिया, उसी मोमेंट कर लिया हमने, हम वेट नहीं किया। हमने जैसे ही ये डेथ्स होनी शुरू हुई 1-2, जब तक हमारे पास जांच की रिपोर्ट भी नहीं आई थी तो हमने इनको विड्रॉ कर लिया था। राजाराम, देखिए राजाराम का इस केस से कोई लिंक नहीं है, क्योंकि राजाराम का जो इशू है वो एक अलग इशू है। इट इज नथिंग टू लिंक, इससे कोई लेना देना नहीं है, इससे कोई आप उसको और इसको मत करो। मैं ये जानना चाह रहा हूँ, आप कह रहे हो आपने दवाई बैन कर दी तुरंत, अब क्लियरेंस बल्कि वापस चालू कर दिया आपने उसको। मैं ये कह रहा हूँ गवर्नमेंट ने कुछ देर पहले उस फॉर्मूले को बैन किया है। किस गवर्नमेंट ने? सेंट्रल गवर्नमेंट का इशू आज ही हुआ है उनका। But just a day after that statement, the Rajasthan government had banned all Caissons Pharma products, suspended the state drug controller and halted the supply of 19 medicines. In Madhya Pradesh too, Chief Minister Mohan Yadav has banned Coldriff across the state. The Tamil Nadu government, where the syrup originated, has ordered immediate removal of the product from the market and frozen existing stocks. A shocking revelation from Chhindwara reveals that tests on Coldriff cough syrup showed diethylene glycol at 48%, 480 times above the safe limit of 0.1%, making it dangerously toxic. The supply networks are now frozen, but accountability is still moving slower than the investigation. For families who trusted the system, this wasn't a medical error. It was a chain of neglect. From procurement to testing, every failure ended in the same place: the pediatric ward of a government hospital.